हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो टॉपिक ले रहे हैं वो है टिनाइटस, कानों से आवाज़ आना या कानों का बजना। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। वैसे तो टिनाइटस खुद बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कभी कभी ये एक गंभीर बीमारी का लक्षण हो सकता है या उसकी तरफ इशारा करती है। टिनाइटस में ऐसी आवाज़ें आती है जैसे ट्रेन चल रही हो या पंखा चल रहा हो या तेज हवा के चलने से जो आवाज़ आती है, इस तरह की आवाज़ जो है मरीज के कानों में आती है। जब मरीज शांत माहौल में रहता है तो इस तरह की आवाज़ें ज़्यादा आती हैं। टिनाइटस के कारण जो होते हैं, कान में वैक्स होना हो सकता है या किसी ईयर इन्फेक्शन के कारण हो सकता है। कभी कभी ट्यूमर के कारण से जब कान की नस दब जाती है उससे भी ये हो सकता है। कान की नस के दबने के कारण हो सकता है। अत्यधिक शोर में रहने के कारण से ये ज़्यादातर होता है। जो लोग ज़्यादातर शोर में रहते हैं, हमेशा हाई लेवल म्यूज़िक सुनते हैं, हाई साउंड में म्यूज़िक सुनते हैं, हमेशा मशीनों की आवाज़ में कॉन्टिन्यूस रहते हैं, उन लोगों में ये ज़्यादा होने की संभावना रहती है। कुछ दवाइयों के कारण भी टिनाइटिस हो सकता है। टिनाइटिस के कारण से मरीज सो भी नहीं पाता, क्योंकि जब वो सोने के लिए जाता है या जब शांत माहौल में रहता है तो ये तकलीफ ज़्यादा बढ़ जाती है। एलोपैथी में इसका जो इलाज है वो दवाइयों और सर्जरी से करते हैं, लेकिन फिर भी ये ठीक नहीं हो पाती है। कुछ जगह पे मास्किंग से भी इसका इलाज किया जाता है। मास्किंग यानी कि इसके साथ में कोई हाई साउंड यूज करी जाए। जैसे मान लो अगर पेशेंट सो रहा है और उसमें कोई ऐसा पंखा लगा दिया जाए या एसी लगा दिया जाए जिससे और ज्यादा आवाज हो, तो इसकी आवाज जो है वो दब जाती है। लेकिन ये कोई ट्रीटमेंट नहीं है। ये तो ऐसा है कि एक आवाज को कम करने के लिए हम उससे बड़ी आवाज का इस्तेमाल कर रहे हो, तो उससे भी आदमी को नींद नहीं आती, परेशान तो रहेगा ही रहेगा। होम्योपैथी दवाओं से इसे हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है। होम्योपैथी मेडिसिन इस तरह से है। काली म्यूर थेरेपी कानों के बजने की ये मुख्य दवा है। इसमें रेलगाड़ी के चलने की आवाज आती है, चिड़िया के बोलने की आवाजें आती है। काली आयोड थेरेपी, इसमें कान में गाने की व फुसफुसाने की आवाज आती है। छत पे बारिश पड़ रही हो इस तरह की आवाज आती है, या नदी कहीं दूर बह रही हो इस तरह की आवाजें इसमें आती हैं। बराइटामूर 30 कुछ चबाते समय आवाज आती है। क्रियोसोट 30 माहवारी के दौरान आवाजें आती हैं कानों में। लेडमपाल 30 घंटी बजने की आवाजें आती हैं या तेज हवा के चलने की आवाजें आती हैं। एलोज 200 बिस्तर पर लेटने से ठीक पहले कान में विस्फोट या कांच टूटने की आवाज आती है। विस्कम एल्बम 30 कानों में आवाजें नजले के साथ में आती हैं। नाइट्रिक एसिड 30 कानों में गरज की आवाज आती है, जैसे कोई बादल गरज रहे हो। मैंसिनेला 30 रोगी को लगता है कि कान बंद है और घंटी या ढोल की आवाजें आती हैं। म्यूरिटिक एसिड 30 कानों में भिनभिनाहट की आवाज आती है। कॉस्टिकम 30 खुद जो हम बोलते हैं उसी की प्रतिध्वनि बार बार सुनाई देती है। उस दौरान हम कॉस्टिकम 30 या लाइकोपोडियम 30 इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि लक्षण ठीक से नहीं मिल पा रहे या लक्षण मिलाने में किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है, तो आप मुझे इस पे कमेंट कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। किसी भी बीमारी के होम्योपैथी उपचार पर फ्री में अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। मैं होम्योपैथी ट्रीटमेंट और हेल्थ पर वीडियो बनाता रहता हूँ। दिए हुए जो सब्सक्रिप्शन दिया हुआ है रेड कलर में, उसको दबाइए ताकि नई वीडियो आते ही आपको पता चल सके। बेल को ऑन कर लें ताकि इंफॉर्मेशन तुरंत की तुरंत आपको मिल सके कि नई वीडियो आ गई है।